बैगन। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। Run. तो जो फर्स्ट में चल रहा था फनी साउंड इफेक्ट, आप लोग अगर देख लिए हो तो कमेंट करके बताइए कैसा लगा आप लोग को। अगर आप लोग ब्लॉग या वीडियो बनाते हो तो उसमें फनी साउंड इफेक्ट बहुत ज़रूरी चीज़ होता है, क्योंकि आपके वीडियो को बहुत मस्त बना देता है, इतना मस्त बनाता है कि उस पर व्यूज़ भी बहुत अच्छा खासा व्यूज़ आ जाता है। इसलिए अगर आप लोग को इसी तरह का फनी साउंड इफेक्ट चाहिए तो मुझे कमेंट करके बताइएगा। मैं इस वीडियो में बताऊँगा कि कैसे कहाँ से डाउनलोड करना है बिना कॉपीराइट फ्री। तो सबसे पहले तो अगर आप लोग वीडियो पर नए हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको प्ले स्टोर या गूगल से आपको इस सीक्रेट वेबसाइट को डाउनलोड कर लेना है। क्या आपको प्ले स्टोर गूगल में कहीं भी मिल जाएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ इस प्रकार से खुलेगा आपको हम सुना दे रहे हैं साउंड इफेक्ट, सब कैसा कैसा साउंड इफेक्ट है। आप देख सकते कितना सारा साउंड इफेक्ट सब है, देख सकते बहुत सारा साउंड इफेक्ट सब है। मतलब इसमें 400 प्लस साउंड इफेक्ट सब है। जैसे कि मेरे को इसको डाउनलोड करना है, ये देखिए इसको डाउनलोड करना है, ये वाला चीज़ को डाउनलोड करना है मेरे को। तो हम इसको डाउनलोड करते हैं, यहाँ पे इसको टिपेंगे ना तो यहाँ पे आपको ऑप्शन आएगा, देख सकते हैं आप नीचे में डाउनलोड का ऑप्शन आएगा एक तो, देखिए ये डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो आपका देख सकते हैं ऐसे नीचे कीजिएगा, देखिए यहाँ पे लिख चुका है फर्स्ट बटन डाउनलोड। यह आपका म्यूजिक लाइब्रेरी में डाउनलोड हो जाएगा। वहाँ से आप जाके इसको कैपकट या VN से कहीं से भी कुछ यूज़ कर सकते हैं। तो आप लोग दोस्तों कमेंट करके बताइएगा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। अगर इसी तरह का नए नए मज़ेदार वीडियो को और चाहते हो देखना तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी चैनल पे आपको नए नए मज़ेदार वीडियो सब मिलते रहेंगे।